Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kaise hain aap sab students? امید ہے کہ آپ سب ایمان اور صحت کی بہترین حالتوں میں ہوں گے. تو آج جو ہے وہ الحمدللہ ہمارا لیسن نمبر 22 ہے, اور ہم جو ہے وہ لیٹرز جوائننگ کا سیگمنٹ کر رہے ہیں, اور اس میں آج ہم کریں گے ہا کے ساتھ کچھ لیٹرز ان کو جوائن. تو سب سے پہلے ہم کرتے ہیں ہا اور اس کے ساتھ الف. ٹھیک ہے, تو یہاں سے دیکھیں جی, فائیو کا تھا ہم نے ڈرا کیے, یہاں پر ایک کت اور یہاں پر ایک کت, پھر یہاں سے موو ڈرا کی, دین یہاں تک آئے, یہاں تک یہ والا ہمارا سیگمنٹ کمپلیٹ ہو گیا. اب یہاں سے ہم نے الف کو اٹیچ کرنا ہے اس کے ساتھ. یہاں تک اینڈ دین پھر یہاں سے ہلکا سا ہم دے لیا اس کو نا, اور یہاں پر دیکھیں جی یہ چیز, اور درمیان میں ون اینڈ ہاف پت کا ڈسٹینس یہاں پر. ٹھیک ہو گیا, ہا پلس الف. اس کے بعد ہم کرتے ہیں ہا پلس با. آئی تھنک یہ ہم نے آلریڈی کیا بھی ہوا ہے, اس کو رہنے دیتے ہیں. پھر ہا کے ساتھ ہا را کو اٹیچ کرتے ہیں. ٹھیک ہے, یہاں پر اگین فائیو کا ڈرا کیے یہ والے, اور یہ مو ڈرا کی یہاں تک. اچھا, اس کے بعد نا ہم نے یہاں سے ڈرا کرنا ہے, یہ تو ون کت کا ڈسٹینس ہو گیا نا یہاں تک, آلموسٹ ہائی کا, بٹ ہم جو ہا کو ڈرا کر رہے ہیں وہ اس کے ساتھ را ہے, اور را کی یہاں سے ٹو کت کی ہائٹ یہ اینڈ دین یہاں تک آئے گا. تو دیکھیں جی اس کو کیسے ڈرا کرنا ہے. ہم نے اگر ہا کے ساتھ وہ را آ جائے نا, یہاں سے نیچے کی جانب لے کر آئے, ٹھیک ہے, یہاں تک اینڈ دین اوپر. یہ چیز, اور یہاں سے یہاں تک. تو یہ ہا کے ساتھ را کو اٹیچ کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ ایک دوسرا را ہے, وہ ہم نے آلریڈی آئی تھنک پڑھ لیا ہوا ہے, تو اس کو بھی اسٹڈی نہیں کر رہے ہم. اور یہاں پر دیکھیں یہ تھا نا, تو یہاں سے فار ایگزامپل یہاں سے را شروع ہو رہا ہے, تو یہاں پر بیسیکلی ٹو کت کا ہی ڈسٹینس ہے. یہاں سے نا کت اوپر ہو گیا ہمارا, کت تھوڑا نیچے کریں گے تو آپ ٹو کت کا ڈسٹینس اس کو ایزیلی بنا سکتے ہیں. پھر یہاں پر درمیان میں ون کت کا ڈسٹینس, ٹھیک ہے, یہ چیز, یہ ہو گیا. پھر اس کے بعد ہا اور ہا کے ساتھ سین کو اٹیچ کرتے ہیں. تو یہاں سے دیکھیں جی, اب ہم یہ والا ہا جو ہے نا اس کو دیکھ لیتے ہیں, دین یہاں سے یہ چیز, پھر یہ ون کت کا ڈسٹینس ہے, یہاں سے بھی ون کت کا, تو یہ ہو گئی بیس لائن. ٹھیک ہے, یہ چیز. پھر یہاں سے ہم نے اس کو
یہاں تک لے کر آئے، یہاں تک، پھر یہاں سے سین ہم نے ڈرا کرنا، ٹھیک ہے؟ سین کا ایک سرا تو یہاں سے یہ، اور دوسرا سرا اس سے تھوڑا سا بڑا، اور اس کا سرا بھی نیچے آتا ہے، یہ چیز. دین پھر یہاں سے یہ 1 cut کا ڈسٹینس ہے، تو یہاں سے 2 cut کا، دین یہاں سے 1, 2, 3, 4, 5 یہ، اینڈ دین یہ ہا، اور اس کے ساتھ سین، ٹھیک ہے؟ اس کے بعد ہا کے ساتھ سواد کو بھی اٹیچ کرتے ہیں، بٹ اس کے ساتھ ہم بگر ون جو سین ہے اس کو بھی اٹیچ کریں گے، ٹھیک ہے؟ تو یہاں سے یہاں پر ہم ہا کے ساتھ جو ہے نا وہ جو اس کے سواد کو اٹیچ کرتے ہیں، تو دیکھیں جی یہ چیز، دین پھر یہ یہاں سے 1 cut کا ڈسٹینس لیا، تو یہ بیس لائن آ گئی ہماری، یہ والی، یہاں تک. دین یہاں سے اس کو سیدھا لے کر آئیں، پھر یہاں سے سواد اس کو اٹیچ کر لینا اس کے ساتھ، لائک دس، ٹھیک ہے؟ تو اس طرح اٹیچ کیا جا سکتا ہے اس کو، اوپر سے اس کی کر لیں آپ 2, 3, 4 and 5، اور یہ 1 cut، یہاں پر بھی 1 cut کا ڈسٹینس، اور یہاں پر 1 and half cut، یہ چیز. پھر یہاں پر ہم کرتے ہیں ہا، اور اس کے ساتھ تا کو، پھر عین کو کریں گے انشاءاللہ. کہ جی تو یہاں سے دیکھیں گین، یہاں سے ہم سٹارٹ کرتے ہیں، یہاں تک، پھر یہاں سے 1 cut کا ڈسٹینس، تو بیس لائن کیا ہوئی، یہ والی، پھر یہاں سے یہاں تک، اینڈ دین پھر یہاں سے اسٹریٹ یہاں تک، پھر یہ چیز، اینڈ دین یہاں سے کی ٹپ بنا لی ہم نے، اور یہاں سے اوپر الف ڈرا کر لیا، ٹھیک ہو گیا؟ تو یہ چیز، یہ دیکھیں، اس کو بالکل اس کے ساتھ آپ نے جوڑنا ہے، جہاں پر آپ کو کبھی لگے کہ کلر جو ہے نا وہ کم ہو رہے ہیں، تو آپ اس کلر کو ٹھیک بھی کر سکتے ہیں. یہاں پر 1 cut کا ڈسٹینس، یہاں پر بھی، یہ اوپر جو ہے نا یہ 5 cut کا ہے ہمارے پاس، اور یہاں پر اس کا تاج بھی ہم ڈرا کرتے ہیں، ٹھیک ہے؟ یہ 1 cut and half cut، ٹھیک ہو گیا. پھر اس کے بعد ہا، اور ہا کے ساتھ ہم کرتے ہیں جی عین. اس کے لیے دیکھیں، یہاں پر یہ ہم نے
यहाँ तक, फिर यहाँ से वन कट का डिस्टेंस लिया, ये हमारी होगी बेस लाइन। ये चीज़ अब यहाँ से देखें, इसको आपने सही वाला ऊपर उठाना है, फिर यहाँ से ये चीज एंड देन यहाँ से कंटिन्यू कर लें। ये मूव थोड़ी सी टेढ़ी हो गई आई थिंक, इसको थोड़ा सा सीधा कर लेते हैं। बट यहाँ पर आपने जो चीज़ देखनी है ना, इम्पोर्टेंट पॉइंट वो ये है कि यहाँ पर वन कट का डिस्टेंस आना चाहिए, ठीक है, यहाँ पर दरमियान में। ये हो गया जीम के साथ आइन, अगेन यहाँ पर 5 कट, फिर यहाँ पर 3 कट, ठीक है, देन इस कॉइन को आप कंटिन्यू कर लें। और इसके बाद जो है ना, हम करते हैं जिम के साथ फा को, और इसकी वही होगी मूव जो आपने बा के लिए पढ़ी थी कि उसको थोड़ा सा ऊपर उठाना है एंड देन फॉर एग्जांपल हम यहाँ पर ये वाला ये हो गया, ठीक है, इसको हम बेस लाइन कंसीडर कर लेते हैं। अब यहाँ से आप इसको ऊपर उठाते हैं यहाँ तक, फिर यहाँ से आप इसकी मूव ड्रॉ करते हैं लाइक दिस एंड देन यहाँ से ही ये चीज़, ठीक है, देन इसको बिल्कुल सीधा हमने ड्रॉ कर लिया। यहाँ पर 1.5 कट ये डिस्टेंस, यहाँ से 1 कट का, फिर यहाँ से भी 1 कट एंड ये 1, 2, 3, 4 एंड 5, ये फा, इसके बाद यहाँ से ये 5 कट और ये वाला 1 कट का, ठीक हो गया, ये जीम के साथ फा भी हो गया। इसके बाद जीम के साथ हम करते हैं काफ को, इसको देखेंगे कैसे करना। ये हमारे पास वो है जीम के लिए, ये वाला हम जीम यूज़ कर रहे हैं यहाँ तक, फिर यहाँ से यहाँ तक आए हैं ना, एंड देन इसके साथ ही यहाँ पर ये और देन ये चीज़, तो आप इसको बिल्कुल इसके साथ यहाँ पर देखें नीचे ही बिल्कुल ये ड्रा हो गया ना इसके, और हमने इसको आगे नहीं लेकर गए ज़्यादा, तो आप इस तरह भी ड्रा कर सकते हैं, अगर दूसरी तरह ड्रा करना चाहते हैं तो भी कर सकते हैं। ओके, यहाँ पर इसकी मेजरमेंट्स भी कर लें, 1 कट 1 कट 2 कट, फिर 1 कट, यहाँ पर ऊपर 5 कट, यहाँ पर भी 5 कट। उसके बाद देखें जी, हम करते हैं जी और जीम के साथ काफ, दूसरे वाला काफ जो हम कशक वाला होता है, जिसकी कैप भी होती है ऊपर वो वाला, तो यहाँ से स्टार्ट करते हैं दिस, देन यहाँ तक। अब यहाँ से आपने जिस तरह अलिफ को ड्रॉ करते हैं ना, वैसे ही ड्रॉ करना, हल्का सा टेढ़ा, फिर यहाँ से काफ की जो मूव है वो यहाँ से ऊपर से ही, यहाँ से ही, ठीक है, ड्रॉ करनी शुरू कर देनी है हमने, और यहाँ से 1 कट का डिस्टेंस आना चाहिए, तो फिर ये यहाँ तक आएगी ना, ये बेस लाइन से थोड़ा सा नीचे, और फिर यहाँ से 5 और ये यहाँ से देखें जी,
Yetis. ये एंड देन यहाँ पर ये देखिए, अगर आप एक लाइन ड्रॉ करना चाहते हैं इस तरह से, ये एंगल ड्रॉ होगा ना, फिर यहाँ से बिल्कुल स्ट्रेट, ये 1 कट, यहाँ पर भी 1 कट, ऊपर 5 कट, ये ऑलमोस्ट 5 या 7 कट होंगे, और यहाँ पर दरमियान में हमने वो एस लाइक मूव भी ड्रॉ करनी है। ये चीज़ डन, फिर इसके बाद हम करते हैं जीम और उसके साथ लाम को, तो अगेन वही ये, फिर यहाँ तक, फिर यहाँ से ऊपर गए, फिर यहाँ से इसको स्टार्ट किया ना यहाँ पर, ये चीज़ ठीक है, अंदर यहाँ से 2 कट नीचे लेकर आए, देन यहाँ से इसको पकड़ा एंड ऊपर, तो इसमें काफ में और लाव में जो है ना काफ़ी रिजेंबलेंस है, और इसलिए इनको ध्यान से ड्रॉ करना होता है। ये देखें इसका ये वाला एंगल, इसका देखें और इसका देखें, दोनों में डिफरेंस है ना। उसके बाद जीम और जीम के साथ मीम को हम करते हैं, तो सबसे पहले हमने यहाँ पर ये जीम ड्रॉ किया, फिर यहाँ से जो अब ये वाली शेप करने जा रहे हैं ना मीम की, आई थिंक कि ये लास्ट टाइम रह गई थी, तो चलिए ये भी कवर हो गई। इस तरह से ठीक है यहाँ तक ये चीज़, फिर यहाँ से देखें जी इस तरह से मूव ड्रॉ करनी है, एंड देन मीम जो आगे है उसको कंटिन्यू कर लेना। बट ये वाली मूव देखें ना, ये वाली आपने आई थिंक पहले नहीं थी पढ़ी है, पहले हमने जो पढ़ी थी वो डिफरेंट थी, और यहाँ से ये चीज़ पहले हमने जो पढ़ी थी वो कुछ इस तरह से थी ना, तो ये देखें ये इस तरह से एंड देन इस तरह से, ये चीज़ आनी चाहिए इसके दरमियान। इसके बाद एक और मीम के लिए पढ़ लेते हैं, और वो देखें जी किस तरह से होगी। ये चीज़, फिर यहाँ से 1 कट का डिस्टेंस लिया, तो ये हो गई बेस लाइन। अब यहाँ पर ना हम आप जीम को थोड़ा लंबा भी कर सकते हैं लाइक दिस, फिर यहाँ से इसको उठाकर ऊपर लेकर गए, ठीक है, बिकॉज वो हम ये जो पत्ता ड्रॉ करना है ये ड्रॉ किया हमने, एंड देन फिर इसके बाद यहाँ पर ये मीम, ठीक है, तो इस तरह से भी ड्रॉ किया जा सकता है मीम को, एंड देन इसके बाद वाओ वाओ ऑलमोस्ट इसी तरह ही होगा, ठीक है, काफ की तरह का, इसलिए उसको रहने देते हैं। उसके बाद करते हैं जीम और जीम के साथ हा को, यहाँ पर 1 कट का डिस्टेंस लिया, ये चीज, अब यहाँ से इसको
ऊपर लेकर के एंड देन नीचे टू कत और ये चीज, फिर यहाँ से इसको यहाँ से देखें 1.5 कत का डिस्टेंस भी आ गया, ये चीज यहाँ पर टू कत, नीचे भी यहाँ से टू कत, जी में धा, इसके बाद जी और इसके बाद या इसको यूज़ करते हैं, बट हम या बिगर वन जो लंबे वाला था ना उसको यूज़ करेंगे। तो देखें जी, ये या के ऊपर वाली शेप जो हमने पढ़ी थी वो फिर यहाँ से इस तरह से, फिर यहाँ से ऊपर की जानिब इसको उठा लिया, यहाँ तक ठीक है, और फिर यहाँ से ये यहाँ पर देखिए 1 कत का डिस्टेंस है, यहाँ यहाँ पर स्मॉलर सर्कल है, वो जीम जो हमने इंडिविजुअल वाली शेप में पढ़ा था ना वो वाली शेप हमने यूज़ की। और फिर यहाँ से देखें, यहाँ से या शुरू हो रहा है, तो आपने या की जो शेप पढ़ी थी ना जो इस तरह से थी, कि एक तो दूसरी पढ़ी थी ना हमने जो सीन के लिए यूज़ की थी वो नहीं, ये पहले वाली है ठीक है। एंड देन यहाँ से ये चीज़ देखें, ये हाफ कट का और यहाँ से सर्कल। तो अभी फ़िलहाल हम इसका ओवरव्यू कर लेते हैं। तो आज के लेक्चर में सबसे पहले हमने पढ़ा जीम और उसके साथ अलिफ, ये हमने देखा 5 कत थे यहाँ पर, ये चीज़ देखें ये सर्कल यहाँ पर भी और यहाँ पर भी, इसके बाद जीम एंड इसके साथ रॉ, यहाँ तक जीम, देन उसके साथ ये वाला रॉ है, और उसके बाद जीम के साथ सीन यहाँ तक, ये 5 कत ऊपर डिस्टेंस, फिर यहाँ पर 1.5 कत, फिर साथ साथ इनको भी करते जाते हैं अगर कोई चीज़ रह गई है तो उसको भी, कि ये 1 कत, ये 1.5 कत, यहाँ पर भी 1 कत, और यहाँ पर देखें 1/2 कत या फिर स्मॉलर सर्कल, ओके। एंड देन यहाँ पर ये भी 5 कत का डिस्टेंस, फिर यहाँ पर हमने देखा कि स्वाद इसके साथ बिल्कुल अटैच हुआ हुआ है, देन फिर हा और उसके साथ ता, और ये ता और स्वाद की शेप जो होती है ना, मतलब हा के साथ ये सेम ही अटैच होती है दोनों की, तो और स्वाद की शेप एक तरह से नहीं होती, अटैच होती है ना वो सेम होती है। फिर उसके बाद आइन, आइन के लिए हमने देखा ये काफ़ी ऊपर उठी हुई है, इसी तरह फा के लिए भी, यहाँ आइन के लिए देखें इस तरह से शेप उठी है और फा के लिए इस तरह से, दोनों में डिफरेंस, तो ये देखें। उसके बाद काफ, काफ के लिए हमने देखा कि जो है ना वो इसके बिल्कुल नीचे दरमियान में ही ड्रा हो गया ना, बिल्कुल इसके साथ ही आगे, और वैसे क्या होता था कि हम इसको काफ़ी आगे लेकर जाकर ड्रा करते थे ना दूसरे लेटर्स में, फिर इसके साथ हमने काफ की शेप ड्रा की। एंड देन उसके बाद लाम, फिर यहाँ पर भी 5 कत का डिस्टेंस, देन ये चीज़, और फिर उसके बाद हमने मीम को देखा कि मीम के लिए देखें शेप, ये यहाँ पर 1/2 कत और ये टोटल ऊपर जो है ना ये 5 कत है। उसके बाद मीम के लिए देखें यहाँ से 1 एंड 2 एंड ऑलमोस्ट 3 कत, ठीक हो गया। फिर इसके बाद मीम के लिए एक सेकेंड शेप हमने देखी, उसमें हमने देखा कि ये जो है ना ये काफ़ी ज़्यादा, इसको आप नीचे की जानब लेकर जाकर जो है ना वो लिख सकते हैं। उसके बाद मीम अटैच किया हमने, फिर इसके साथ हमने हाँ जी हाँ को ये अटैच किया, जो दो आँखों वाली होती है ना उसकी एंडिंग शेप, फिर उसके बाद या। तो आज का टॉपिक हमारा डन हो गया अल्हम्दुलिल्लाह, अब आप इसकी प्रैक्टिस करें अच्छे से, अपना और अपनों का बहुत ज़्यादा ख्याल रखें, मुझे भी दुआ में याद रखें। इंशाल्लाह जो हमारा नेक्स्ट लेक्चर होगा उसमें मुलाकात करेंगे, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।